हेलो गाइस, वेलकम टू एआर मोटर्स। आई होप करता हूँ कि आप सब अच्छे ही होंगे। कि हमारे पास महिंद्रा बोलेरो पावर प्लस आया हुआ है जिसका इंजन का काम होगा। हमने सारा चीज़ खोल चुका हूँ कि खोलने में बहुत ज़्यादा टाइम जाता है, तो वीडियो बनाने में बहुत लंबा हो जाता है। क्योंकि लंबा वीडियो कोई उतना देखता नहीं है। तो ये देखो, जो बचा हुआ जो इंजन सिलेंडर है उसको बाहर निकालना है। तो मैं दिखाता हूँ। ये देखो, हमने इसे बाहर निकाल लिया है। इसका इंजन दिखाता हूँ। देखो, ये हालांकि छोटा लग रहा है, ये छोटा नहीं है क्योंकि इसका सारा पार्ट्स खुल चुका है। ये सिर्फ पिस्टन लगा हुआ है सिलेंडर में, इसलिए जो क्लच प्लेट लगा हुआ है इसका, ये बहुत ज़्यादा हैवी होता है, निकालने में बहुत ज़्यादा वजन होता है। और इसका जो फुल वीडियो इंजन बनने का